إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين محترم قابل احترام حاضرین جمعہ ہر قسم کی تعریف و توصیف بڑائی کبریائی حمد و ثنا اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے جو تنہ تنہا ہر قسم کی عبادت ہر قسم کی تعریف کا مستحق و حقدار ہے۔ الحمدللہ حمدا کثیرا طیبا مبارکا فی سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ و بحمدہ عدد خلقہ و رضا نفسہ و زینۃ عرشہ و مداد کلماتہ۔ اور انگینت درود و سلام نازل ہوں تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والتسلیم پر، خصوصاً آخری نبی سید الاولین والآخرین امام الانبیاء والمرسلین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ مبارکہ پر، جنہیں ہادی و رہبر و رہنما خاتم النبیین رحمت للعالمین بنا کر اللہ نے مبعوث فرمایا۔ اللہم صلی و سلم علی نبینا محمد وعلی آلہ و اصحابہ و ازواجہ و سلم تسلیما کثیرا۔ حاضرین جمعہ، آج کا یہ جمعہ جس موضوع پر مجھے آج خطاب کرنا ہے وہ ہے باہمی اختلافات، اسباب و علاج۔ حالات کے پیش نظر امت کی اجتماعی حالت کو ہم دیکھیں یا انفرادی حالت، عالمی سطح پر دیکھیں یا ملکی حالت، اپنے گھر میں دیکھیں یا سماج سوسائٹی میں، آج یہ اختلافات کی جڑیں گھر گھر میں پہنچ چکے ہیں، جڑیں مضبوط ہوتی جا رہی ہیں۔ انفرادی زندگی تو چھوڑی، اللہ نے اختیار دیا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے دین کے معاملے میں، دین کے معاملے میں اس امت کو جو اتحاد کا درس دیا تھا، صحابہ جیسی قوم کو، عرب کے بدو چرواہوں کو اللہ تعالیٰ نے اسی قرآن و حدیث کے ذریعے ثریا پر پہنچا دیا، جنت الفردوس کو پایا، جو جہنم کے گڑے کے کنارے تھے۔ ایسی قوم وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ فَأَنْقَذَكُم مِّنْهَا۔ اللہ نے کہا اس وقت کو یاد کرو، تم آپس میں دشمن تھے، تم جہنم کے گڑے کے کنارے تھے، اللہ نے فضل کیا، احسان کیا اس نبی کے ذریعے، اس قرآن اور حدیث کی تعلیمات کے ذریعے اللہ نے کہا، اللہ نے اس جہنم کے گڑے سے تمہیں نکال کر جنت الفردوس تک پہنچا دیا۔
और जिन्होंने इस हदीस को, इस कुरान को अपने सीने से लगाया, अल्लाह के अहकामात को, क्योंकि सहाबा जानते हैं हम रब के बंदे हैं। शैतान ने वक्ती तौर से गुमराह कर दिया था, रस्म रिवाज में, आबो अजदाद की अंधी तकलीद में सहाबा इस्लाम लाने से पहले सीधे रास्ते से हट गए थे, लेकिन प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए अल्लाह ताला ने वो तालीम दी, ऐसी तरबियत की कि उस जैसी तरबियत कोई कर सकता है ना, किसी ने की तारीख में। और आज वही कुरान हदीस हमारे सामने, वही कुरान हदीस। और जो लोग अपने आप को बड़े एजुकेटेड, बड़ी बड़ी डिग्रियां लेने वाले, सिर्फ उलमा नहीं, डॉक्टर हों, इंजीनियर हों, साइंटिस्ट हों, लायर्स हों, दुनिया के हर तबके में, हर फील्ड में अल्लाह ने बड़ों को रखा है। और जिनको दावा भी है कि हम बड़े हैं, हम समझदार हैं, अकलमंद हैं, कहाँ गई अकलमंदी? रब का डर नहीं, रब का डर नहीं, अल्लाह की बनाई हुई ज़मीन पर रहते हुए रब का कानून, रब का कानून पसंद नहीं लोगों, रब की बात पसंद नहीं, प्यारे नबी का फरमान पसंद नहीं, दिल इनकार करते हैं दिल। और वो बातें दिल में जो हैं वो ज़बान पर आ रही हैं और ज़बान पर भी नहीं, हाथ पैर पर यार। अल्लाह के नबी ने कहा था, मुझे इस बात का डर नहीं कि तुम शिर्क करोगे, इस बात का डर है कि तुम एक दूसरे की गर्दनों को काटोगे, एक दूसरे से दुश्मनी करोगे, एक दूसरे को पीछे खींचने की कोशिश करोगे। जिस बात का डर था और जो दुआएं प्यारे नबी ने मांगी थी, दो दुआएं कबूल हो गई, तीसरी दुआ जो अल्लाह की ना कबूल नहीं की अल्लाह ने, यही इख्तलाफ, यही इख्तलाफ था उम्मत में। इख्तलाफ का होना ये फितरी चीज़ है, अल्लाह ताला ने आजमाइश के लिए रखा है ताकि देख ले अल्लाह, जो इरादा अल्लाह ने किया था, जो तकदीर अल्लाह ने बनाई थी वो साबित होकर रहेगा। इसमें अल्लाह का कोई दोष नहीं, अल्लाह की कोई गलती नहीं, बंदों ही की आपस में, इबलीस की गलती और इबलीस का साथ देने वाले वो तमाम क़यामत तक आने वाले, जो इबलीस का साथ देंगे, जालिमों का साथ देंगे, काफिरों का साथ देंगे, यहूद और नसारा का साथ देने वाले, उनके तौर तरीक़ों को अपनाने वाले, जिन्हें रब की शरीयत पसंद नहीं, जिन्हें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान पसंद नहीं, वो लोग ये हरकतें करेंगे, जो हरकतें जानवर भी नहीं करते, जो हरकतें चौपाए भी नहीं करते, वो हरकतें अल्लाह के वो बंदे करेंगे जिसकी, जिसके बारे में अल्लाह ताला ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान और हदीस में बहुत सारी बातें बताई हैं। कुछ अहम बातें मैं आज के खुतबे में जिक्र करने की कोशिश करूँगा। दुआ करें जो भी बातें हम सुनते हैं, समझते हैं, अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए। और ये अच्छी बातें जो हम सुनते हैं बारह दूसरों तक भी, ये अजीम जिम्मेदारी हैं। आज हम समझने के लिए तैयार नहीं, अमल के लिए तैयार, कब हम दावत का काम करें? आपस में लड़ रहे हैं, कब हम गैरों को तालीम देंगे? आज गैर भी हमें तालीम देने पे आए हैं, पार्लियामेंट में बैठ के एक काफिर कह रहा है कि मुझे कुरान समझ में आता है, गच्छे के ईमान नहीं ला रहा है, सियासी उसका मकसद है, दुनिया उसका मकसद है, वो कह रहा है, बल्कि मर्द नहीं औरत कह रही, मुझे इस्लाम समझ में आ गया, मुझे इस्लाम का तलाक का मसला समझ में आ गया, मुझे फला फला मसाइल समझ में आए, खिताब करके कह रहे हैं, ए मुस्लिम, ए फला, तू तो मुसलमान है, तुझे रब का कानून पसंद नहीं या तुझे समझ में बात नहीं आई? खवातीन, काफिर औरत, कोई दूसरी पार्लियामेंट नहीं, हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बल्कि सऊदी अरब में भी, सऊदी अरब में भी उतनी मुकद्दस ज़मीन पर इख्तलाफात, क्योंकि अल्लाह के नबी ने पेशन गोई दी थी। आगे जिक्र आएगी हदीस, अल्लाह के नबी ने कहा था, क़द आयसा शैतान अन यअबुदहु अल-मुसल्लून फी जज़ीरतिल अरब, प्यारे नबी ने पेशन गोई दी थी और सही हो रही है, कहा जज़ीरे अरब में, मक्का मदीने अतराफ में शैतान इस बात से मायूस हो चुका कि वहाँ गैरुल्लाह की इबादत नहीं की जाए, शैतान भी मायूस हो चुका है, इंसान तो इंसान, यहूद व नसारा तो यहूद व नसारा, शैतान जो सबका सरदार हैं वो भी मायूस हो चुका है कि अल्लाह की, गैरुल्लाह की परस्तिश जज़ीरे अरब में नहीं हो सकती, क़यामत के करीब होगी, फिर वो सिर्फ लौट के आएगा। वलाकिन नतहरीश फीमा बैनहुम, लेकिन कहा शैतान इख्तलाफात में
और आपस में लड़ाने में, दुश्मनी कीना हसद में, इसमें कामयाब हो जाए। आज वही हो रहा है पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया में हो रहा है। जमजम पीकर, तवाफ करके, सही करके, उम्रे पे उम्रे करके, हज करके लोग गुनाहों से नहीं, दिल भी साफ नहीं हो रहा, दिल में कदूरतें और बढ़ रही, नफरतें और बढ़ रही। मकसद दुनिया है, दुनिया मकसद है तो दीनदारी नहीं आएगी। कितने भी चक्कर लगाएं कुछ होने वाला नहीं है। दिल की सफाई, जाहिर से ज्यादा बातिन की सफाई होनी चाहिए, और ये काम अल्लाह की रजा और खुशनुदी के लिए होना चाहिए, दुनिया के मकसद के लिए नहीं, किसी को दिखाने के लिए नहीं, कुर्सी मंसब मालो दौलत शोहरत तारीफ के लिए नहीं। मेरा रब राजी हो जाए, अल्लाह खुश हो जाए मेरे अमल से, मेरे काम से, ये तकवा है, ये लिल्लाहियत है। जो सहाबा में आ गई तो बद्दो किस्म की कौम सबसे अफजल कहलाई। दुनिया में उन्होंने खिताब हासिल कर लिया, सर्टिफिकेट मुझे और आपको तो इंशाअल्लाह अगर हम सही मनहज पर रहे आखिरत में हमें सर्टिफिकेट मिलेगी। दुनिया में सहाबा को सर्टिफिकेट मिल गई, रज़ियल्लाहु अन्हुम रज़वान का ऐलान परवाना अल्लाह ने दे दिया। एक मरतबा नहीं, कई मरतबा जन्नत की, जन्नतुल फिरदौस की सर्टिफिकेट मिली अशरे मुबशरा को और दीगर सहाबा को, वक्तन फौक्तन अल्लाह के नबी ने अबू बकर को और उस्मान को खास तौर से कई मरतबा जन्नत की खुशखबरी प्यारे नबी सास ने सुना। वो क्या चीज़ें थी, वो क्या असबाब थे, आमाल वही चीज़ें हैं जो हमारे सामने आज मौजूद हैं किताब सुन्नत की शक्ल। इसी कुरान हदीस को फॉलो किया सहाबा, यही बातें जो बारह हम सुनते हैं, यही तालीमात जो हर खुतबे में शुरू में नसीहत की जाती है, अल्लाह के बंदो अल्लाह से डरो, अल्लाह से, अपने खालिक से मालिक से, ये आ गया डर और खौफ अल्लाह का, सब कुछ सुधर जाएगा, सब कुछ सवर जाएगा। अंबिया के अंदर वो क्या चीज़ थी, अल्लाह का डर था, तकवा था, आज हमारे अंदर भी है, अमल नहीं कर रहे हम लोग, समझदारी भी है, सब कुछ है, लेकिन हम अफराई तमनी तखदा इलाहु हवा। अल्लाह ने कहा आपने उसको नहीं देखा जो अपनी नफ्स की परस्तिश करता है। बड़े बड़े आए इबलीस, फिरौन, हामान, कारून, फला फला, जिन्होंने अपनी मानी, अना अना कहने वाले चले गए दुनिया से। अबू जहल भी इस उम्मत का फिरौन चला गया, हम क्या समझ रहे हैं अपने आप को। हिटलर जैसे लोग भी आके चले गए, चंगेज खान जैसे भी आके बदमाश चले गए, आज उससे बड़े बदमाश नहीं है दुनिया। तो हम कहाँ कहाँ जा रहे हैं, किस रास्ते को हमने इख्तियार किया। प्यारे नबी ने तो कहा था तरक्तुकुम अलल मिल्लतिल बैदा लैलुहा कनहारिहा ला यज़िगु अन्हा अबादी इल्ला हालिक। कहा है मेरी उम्मत के लोगों, याद रखो मेरी इस नसीहत को, मैं तुम्हें बिल्कुल वाज़े ऐसे रास्ते पर, शाहरा पर छोड़ के जा रहा हूँ, बिल्कुल वाज़े है, जिसकी रातें भी दिन के मानिंद हैं। अल्लाह अकबर, क्या मिसाल दी अल्लाह के नबी ने, इस उम्मत की, इस राह की, इस सिरात मुस्तकीम की मिसाल दी, इसकी रातें भी दिन की तरह रोशन है, ये तालीमात बिल्कुल वाज़े हैं, रब ने समझाई है, रब ने, अंबिया ने आकर दुनिया वालों को समझाया है। अंबिया से बेहतर कोई समझाने वाला क़यामत तक नहीं आएगा, अंबिया समझा के गए हैं। और आज जो भी जमीयत जमात के जिम्मेदार हैं, उलमा हैं, अच्छे डॉक्टर इंजीनियर समझदार, वो भी यही तो समझा रहे हैं, वही बातें हैं। अच्छा बताने वालों की बात भी लोग नहीं समझते। असल चीज यहाँ है, तकवा हाँ होना, कहा अल्लाह के नबी ने, तकवा यहाँ और हमारी कमजोरी, हमारी बर्बादी, हलाकत यहीं पर है, यहीं खोट है। हम अल्लाह से नहीं डरते, हम अल्लाह के हुक्म को मानना नहीं चाहते, इसीलिए तो खलल है, नक्श है। अरे दावा हम कर रहे हैं कि हमें सब कुछ मालूम है, अमल करो। कुछ लोग ऐसे भी हमारे साथ आज क़यामत तक भी रहेंगे जिनके पास इल्म नहीं होगा। आज भी नसारा देखिए सबसे आगे हैं, इस्लाम के बाद सबसे आगे अपनी दावत को फैलाने में, कुर्बानियाँ देने में, माल की कुर्बानी, वक्त की कुर्बानी, अपने वतन को छोड़कर जंगलों में, सहराओं में जिंदगी गुजार रहे हैं, जो ज़बान तक नहीं जानते उन लोगों तक अपनी दावत को पहुँचा रहे हैं। हम कहाँ हैं, उम्मत मुस्लिमा जिसको दूसरों को बेदार करने के लिए, जगाने के लिए अल्लाह ने पैदा किया। कुंतुम खैरा उम्मतिन उख्रिजत लिन्नास, कहा तुम्हें बेदार करें, ये सोई हुई है कौम, सोती हुई कौम जाग उठी, बेदार मुसलमान सोता। ये आज सूरत हाल, आंखें होश में रखकर सो गए भी नहीं, हम लोग होश में हैं, सिर्फ माल के लिए, दौलत के लिए, मनसब कुर्सी के लिए
चालाक होते हैं और सबको बेवकूफ समझते हैं, दीन में क्यों सिफर है हम लोग? अल्लाह का हुक्म समझ में नहीं आता, समझ में सबको आता है लेकिन वैसा नहीं समझते जैसे रब चाहता, क्योंकि दिल में खोट है, कीना है कीना। कल्ला बल राना अला कुलूबिहिम, अल्लाह ने कहा सूरह मुत्तफिफीन में, इनके दिलों पर जंग लगे हुए, जंग कहा था। वो जंग कब जाएगा? खबर का अदाब, या दुनिया ही में कोई मुसीबत परेशानी आएगी, या जहन्नम का अदाब, वहीं पर यह जंग निकलेगा। लेकिन जो लोग अच्छे हैं, हमें समझदार हैं, अक्लमंद हैं, अल्लाह ने अकल दी है, समझें सोचें, अगर बातें किसी की नहीं समझ में आती रब से मांगे। अम्बिया ने हिदायत मांगी अल्लाह से, प्यारे नबी ने दुआ की अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुकल हुदा वत्तुका वलअफाफ वलगिना, रोते थे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रातों में जाग कर पैर सूज जाते थे हिदायत के लिए, अपनी हिदायत, अपनी उम्मत की हिदायत के लिए, नजात के लिए। अल्लाह के नबी ने दुआएं की हैं, हम कहाँ हैं? रातों में हम जाग भी रहे आज, ठीक है माहौल बना हुआ है, आदत पड़ी हुई है, लेकिन जागे दो रब के लिए, दीन के लिए, अपनी नजात की फिक्र के लिए। ओन फुसकुम अहलिकुम नारा, ठीक है हम दूसरों की फिक्र नहीं, अपनी तो नजात, अपने घर वालों की कम से कम, जिसके हम जिम्मेदार अल्लाह ने बनाया है। हो सकता हम में से बाज खुद जिम्मेदार बने हों, अपना तो हम है ना, अपने नफ्स के मालिक हम हैं, हमारे घर वालों के जिम्मेदार हम हैं, अपनी तो फिक्र करें। रब कह रहा है मैं नहीं, ओ अनफुसकुम, हमें ही तो कह रहा अल्लाह ताला, मोमिनों से ही खिताब है ये, या अय्युल्लज़ीना आमनू, कहा है ईमान वालों अपने आप को तो कम से कम बचा लो। अगर आज मर गए मैं और आप, क्या जवाब देंगे रब को? लयफा अलैहि शय, जिससे कोई चीज छुपने वाली नहीं, दुनिया को छुपा ले, तसल्ली दे ले अपने आप को, झूठी गवाह बना ले, तसल्ली ले ले, जिसको लाना है सपोर्ट पे ला ले। रब के सामने कौन है जो खड़े होने की हिम्मत रखे? दुनिया में हम जवाब नहीं दे सकते, आज के बड़े बड़े जो बैठे हैं पार्लियामेंट में, दुनिया को जवाब नहीं दे सकते, अल्लाह को देंगे जवाब, मलक उन मौत को घुमाएंगे। मजाक नहीं है दुनिया, मजाक नहीं है दुनिया, खेल तमाशा, दारुल गरूर कहा अल्लाह ने, ये धोखे की जगह आकर हम किसको धोखा दे रहे हैं? अपने आप को। हम अल्लाह को धोखा नहीं दे सकते, मोमिनों को धोखा नहीं दे सकते, अच्छे लोग तो क्या, जानवरों को धोखा नहीं दे सकते हम, जानवर भी जानता है, जानवर उसे बोल नहीं सकता, अगर अल्लाह उसको ताकत दे हमसे ज्यादा बेहतर शक्ल में जानवर भी बोल सकता। अल्लाह के नबी के मोजज़े हैं, सही मुस्लिम की रिवायत, गाय ने भी आकर शिकायत की, ऊंटनी ने भी आकर अल्लाह के नबी से शिकायत की, चींटियों ने बात की, सुलेमान अलैहिस्सलाम ने सुना, सिर्फ हम नहीं सुन सकते, बल्कि खबर में जिसको अजाब होता है पूरी मखलूकात सुनती है सिवाय हम इंसानों के और जिनों के। देखिए रब की हिकमत कैसी, जो अजाब हो रहा है कब्र में पूरी मखलूकात सुनती है सिवाय इल्लत सखलाइन, कहा हम इंसानों के और जिनों के, सुनने की जरूरत है क्या हमें? ईमान नहीं है रब पर? बड़ी बड़ी दावे हम करने वाले, बड़ी बड़ी बातें करने वाले, लेकिन छोटी बात नहीं समझ में आती, अपना भला हमें समझ में नहीं आता, अपना नफा हमें समझ में नहीं आता, अपनी नजात की फिक्र हमें नहीं है। इस्लाम ने यह हुक्म दिया है मिलकर रहें, कुल्लुकुम मिन आदम, कहा तुम आदम की औलाद हो, सिर्फ खानदान कबीले में अलग अलग बांटा है पहचान के लिए, लितआरफ, अल्लाह ने वाज़े कर दिया, वाज़े पहचान के लिए अल्लाह ने खानदान कबीले में बांटा है, सब आदम, सब अल्लाह के बंदे हैं, आदम की औलाद, सब भाई भाई हैं। अल मुस्लिम अकुल मुस्लिम, कहा एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का भाई, चाहे कितना दूर का रहने वाला हो, रंगो नसल में, शक्ल सूरत में कैसा भी हो, सब भाई ही कहा गया। अगर किसी को फर्क है अल्लाह के पास मकाम, इल्ला बित्तक्वा, देखिए बात वही लोग क्या है, जो अल्लाह से सही मानों में डरने वाला वो मकाम पाने वाला है। असल चीज हम छोड़ दी, जो गैर जरूरी चीजें उसमें आ गई, जिसकी वजह से मामला, अपनी नजात की फिक्र हम छोड़ेंगे तो फिर क्या होगा? अपनी फिक्र नहीं, अपनी नमाजों की फिक्र नहीं, अपने रोजे की फिक्र नहीं, अपने बच्चों का ख्याल नहीं, अपने खानदान कबीले का ख्याल नहीं, हम पूरी दुनिया की फिक्र करते हैं।
व्हाट्सएप फेसबुक पे अखबारों में क्या है, अपनी नमाज की फिक्र नहीं। फजर में नहीं पढ़ी, पढ़ी भी है तो सही पढ़ी, जो पढ़ा गया तदब्बुर किया गौर किया रब ने क्या हुक्म दिया है कुछ नहीं मालूम। किस हालत में हम आते हैं नमाज को, किस वक्त में हम आते हैं, अपनी फिक्र नहीं हमें। हम फिक्र करने पूरी दुनिया की, ये क्या कह रहा है, वो क्या कर रहा है, इसने क्या किया, इसने यहाँ क्या हुआ, वो जीता ये हारा। अरे असल अपनी है जीत और हार, हम अपनी जिंदगी जी रहे हैं, अपनी पर्सनल लाइफ जीना है दुनिया में, किसी और के लिए नहीं भेजा ना है। भेजा है तो अच्छा काम करने के लिए, अपने आप को बनाने, दूसरों को लेके चलने के लिए भेजा है, दूसरों को बेदार करने के लिए भेजा है, दूसरों को जगाने के लिए भेजा है, दूसरों की खैर खाई के लिए भेजा है। उल्फत तो मोहब्बत खैर खाई के जज्बे को उभारने के लिए अल्लाह ने भेजा है। अंबिया ने तो पूरी जिंदगी लगाई, हमें थोड़ा सा वक्त देना है रब की इबादत के लिए भी थोड़ा सा वक्त। 50 नमाजें 5 नमाजें कर दिया था, इतना बड़ा डिस्काउंट कोई करता है, फिर भी हमारी नमाजें कैसी है मालूम है हमें, फिर भी अल्लाह कदरदानी करता है। अमा कदरुल्लाह का कदरी, लेकिन अल्लाह ने कहा बंदे अल्लाह की कदर वैसे नहीं करते। हमारा अल्लाह को हमने नहीं पहचाना, तभी तो हम शिकायत का मौका दे रहे हैं। अरे अपने शिकायत कर रहे हैं अपने, गैर आए तो चीर देंगे फाड़ देंगे ना, दावा है अपने शिकायत कर रहे हैं। ये नफ्स, ये हाथ और पैर गवाही देंगे। बंदा कहेगा अरे मैं तुम्हारे लिए किया था, अंतफन अल्लाहु लजी अंतफ कुल शय, हमारे आजा ही गवाही देंगे हमारे, कोई और नहीं, हमारे नामे अमाल हमें ही पढ़ना होगा। इकरा किताबक कफा बिनफ्सिक अल्यौम अलैका हसीबा, अल्लाह ने कहा तुम ही काफी हो आज। वो तो दूर है आखिरत, हम दूर समझते हैं, दुनिया ही में अपना हिसाब लेंगे, वरना अल्लाह का आएगा अजाब पैगाम मलकुल मौत, किसी को छुटकारा नहीं। इस्लाम ये चाहता है ये फिजा आम हो, खुशगवारी का माहौल हो, इख्तलाफ से बचें, इंतशार से बचें। ठीक है आपके घर का मसला है, हम ज़्यादा ज़्यादा बोलेंगे किसी भाई को, मैं अपने आप को बोलूँगा कि चलो भाई घर का मसला मैं यहीं रहूँ अपने हद तक, मस्जिद मदरसा जमात दावा सेंटर दुनिया में इसीलिए आए अल्लाह के खिलाफ जाने के लिए, नबी के खिलाफ जाने के लिए, इस्लाम के खिलाफ जाने के लिए, अच्छे डॉक्टर इंजीनियर अच्छे उलमा के खिलाफ यही मिला। قُلْ بِاللَّهِ وَآيَاتِهِ وَرَسُولِهِ كُنْتُمْ تَسْتَهْزِئُونَ, क्या अल्लाह ही मिला, उसकी आयतें मिली, उसका दीन ही मिला, उसका नबी ही मिला, उसके नबी और अल्लाह को मानने वाले ही मिले तुम्हें, इसके लिए बड़ा वक्त है। दीन सीखने के लिए वक्त नहीं, समझने के लिए वक्त नहीं, रब के सामने खड़े होने के लिए वक्त नहीं, रब के सामने अपनी हाजत रखने के लिए वक्त नहीं। किस लिए आए दुनिया में, अल्लाह ने भेजा ठीक है, किस लिए भेजा अल्लाह वो नहीं मालूम, बस यही बोलते हैं अल्लाह ने भेजा जाएंगे, बड़े फख्र से बोलते हैं जुरत के साथ। अगर नहीं भेजता डायरेक्ट जहन्नम में डाल देता तो फिर और चीखते चिल्लाते अल्लाह मौका ही नहीं दिया, दे रहा है ना अल्लाह मौका, वक्त है नहीं है, वही 24 घंटे वही 12 महीने वही जो अंबिया को मिले थे, अंबिया को ज़्यादा टाइम नहीं दिया अल्लाह, अल्लाह ने जो लिखा है वही 12 महीने हैं साल में, वही 24 घंटे हैं बस, हाँ थोड़ा सा वक्त करीब आएगा ये कहा गया, क्योंकि हमारे अमाल वैसे नहीं, और जिएंगे तो और नाफरमानी करेंगे, इसलिए अल्लाह ने और डिस्काउंट कर दिया। वक्त में बरकत क्यों जाती है और कैसे आती है सब मालूम है, सिर्फ माल में चाहिए हमें, माल में सुकून आराम दुनिया में चाहिए, जन्नत का सुकून दुनिया में चाहते हैं हम, दूसरा फाड़ में जाए वो यतीम वो बेवा वो यतीम वो गरीब वो फला फला फला, अरे अपने खानदान की यतीमों की फिक्र नहीं हमें, दूसरों की करेंगे हम, तो अपने खानदान के बेवाओं की फिक्र नहीं दूसरों की करेंगे हम, अरे जिसको अपनी फिक्र नहीं अपनी नजात की वो किसकी फिक्र करेगा। ये इख्तलाफात क्यों हैं, झगड़े, देखिए इख्तलाफ पूरे आलमी सतह पर मजाक बना लिया दीन को हमने, यहूद नसारा को शर्म हो, ये वो मुसलमान है जिन्हें देख के शर्माए यहूद, इतने इख्तलाफात मक्का मदीना जाकर भी वहां बैठ के इख्तलाफ कर रहे हैं, नऊज़ बिल्ला वहां जाके दावे कर रहे हैं इसके पीछे नमाज नहीं होती उसके पीछे नमाज नहीं, कैसे हम लोग हैं, दीन समझ में नहीं आया, जिसको कलिमा समझ में नहीं आया उसे नमाज में नहीं समझ में आया।
जिसको नमाज नहीं समझ में आई उसके रोजे भी बेकार, उसकी जकात भी बेकार, उसके हज सब कुछ बेकार। आज किसके दरमियान इख्तलाफ नहीं बताई, मियाँ बीवी के झगड़े तो अल्लाह की पना अल्लाह की पना, कोर्ट कचहरी तक जाने के लिए तैयार है। रब का कानून पसंद नहीं, रब की शरीयत पसंद नहीं हमें। अल्लाहु मुस्तान। शैतान को देखिए, मुशरिक से ज्यादा मियाँ बीवी को लड़ना बहुत खुशी होती है। क्यों कभी सोचा हमने, सबसे बड़ा इनाम किसको देता है? उस बस कद शैतान को जिसने मियाँ बीवी को तलाक या खुला तक पहुंचा दिया, या आज तो कोर्ट कचहरी तक। मजाक, जिंदगी को मजाक बना इस अजीम रिश्ते को, तिजारत बिजनेस। अरे बिजनेस करने वाले भी अच्छा अंदाज में बिजनेस करते हैं, हमें बिजनेस ही करने नहीं आता। तिजारत शादी के नाम पर बिजनेस कर रहे हैं, रिश्तेदारी के नाम पर बिजनेस हो रहा है बिजनेस। अल्लाह ने तो जो बिजनेस हमसे किया, इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीना अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्न लहुमुल जन्नत। देखिए अल्लाह ने भी बिजनेस किया है, कहा अल्लाह ने मोमिनों की जान उनके माल को जन्नत के बदले, हालांकि जन्नत को कोई खरीद नहीं सकता। अल्लाह ने हमारी कदर की है, हमारे अमाल की कदर करते हुए अल्लाह ने कहा, अल्लाह ने तुम्हारी जान माल के बदले जन्नत को खरीद लिया है। हमने क्या खरीदा है, क्या खरीद रहे हैं, क्या बेच रहे हैं, क्या सौदा हो रहा है? आखिरत की जन्नत के लिए ईमान का सौदा हो रहा है। वो बच्चियां क्यों भाग रही हैं? सब भागने वाले जिम्मेदार हैं, माँ बाप भी हैं, सरपरस्त हैं, वो जमीयत जमात के जिम्मेदार भी हैं। पकड़े जाएंगे दुनिया में, आखिरत में भी। क्या तरबियत की हमने? एक कुत्ता भी मर जाता, उमर काम चाहते, उमर उमर जैसा इंसान काम चाहता था। अल्लाह मुझसे पूछेगा, इंसान मर रहे हैं, भूखे मर रहे हैं, चीख रहे चिल्ला रहे, फिक्र नहीं हमें। अल्लाह पूछेगा, अल्लाह हिसाब लेगा, अल्लाह मुकाबले में आएगा। कहा गया अल्लाह के नबी ने कहा, मैं मुकदमा दायर करूंगा अल्लाह के दरबार में। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, उससे बढ़कर अल्लाह ने कहा, मैं पूछूंगा, मैं हिसाब लूंगा। अल्लाह ने कहा, है कोई बचने वाला, है कोई छूटने वाला रब के अजाब से? कि क्या है इख्तलाफ, मजाक बना लिया हमने दीन को, शरीयत को। कम से कम घर में तो सही रहें, जिस घर में सिर्फ मियाँ बीवी वहां भी झगड़े, रोड पर कोर्ट कचहरी तक मामला, फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर, सोशल मीडिया पर डाल रहे, नऊज बिल्ला, शर्म नहीं? खुद अपने आप अपनी हलाकत, अपनी बर्बादी अपने हाथों, नऊज बिल्ला मिन दालिक। अपने माँ बाप को हम ला रहे रोड पे, सोशल मीडिया पे हम ला रहे, अपनी औलाद को हम ला रहे, तो आने वाली नस्लें और कितनी आगे जाएंगी? याद रखिए, सच फरमाया था अल्लाह के नबी सासन ने, यहूद नसारा 72 फिरकों में तकसीम हुए, नसारा 71, यहूदी 72, मेरी उम्मत और आगे जाएगी। ये उम्मत अफजल है, यकीनन फजीलत है इस उम्मत की, लेकिन नुकसान भी हैं इस उम्मत के लिए, जहन्नम भी है इस उम्मत के लिए, सिर्फ जन्नत नहीं है इस उम्मत के लिए। किसने कहा? अरे सहाबा को भी सजा मिली दुनिया में, सहाबा को, माइज असलमी को सजा मिली। वो खुद आए थे, आज साबित करते हुए खुद छुपा रहे, वो खुद चल के आए थे दरबारे नबी में, कहा अल्लाह के नबी गुनाह हो गया, सजा दीजिए, पत्थर मारना है मार के खत्म कर दीजिए, मुझे पाक कर दीजिए। हम और गंदे बनना चाहते हैं, और गंदे, और जुल्म करके, और सताकर, तौबा ना करके, वो गामी दिया। इबरत है इबरत, जिसकी तौबा कहा मदीने के 70 लोगों पर भी तकसीम करे, उनकी भी माँ। आज हम अपनी नजात के लिए अपनी तौबा नहीं कर पा रहे, अपनी अल्लाह को नाराज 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 कर रहे हैं हम लोग, अपनी बातों से, अपने नफरों से, अपने गुरूर से, तकब्बुर से। अल्लाहुल मुस्तहान, अल्लाह ही रहम फरमाए, अल्लाह ही रहम फरमा सकता है। प्यारे नबी के लिए भी कहा है, नबी आप कुछ नहीं कर सकते, आप दारोगा नहीं हैं, आप फला नहीं हैं, आपका काम से पहुंचाना। कहा अल्लाह ने कहा, आप जमीन भर का खजाना भी खर्च करें, आप इनके दिलों को जोड़ नहीं सकते, ये इख्तलाफात खत्म नहीं कर सकते। जितना हम देख रहे हैं, सहाबा में देखा, ताबईन में देखा, तबे ताबईन में देखा, अइम्मा उलमा आज भी अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे लोग आज भी मौजूद हैं, ये जो उल्फत और मोहब्बत है, ये खैर खाई के जज्बे आज भी जो नजर आ रहे हैं, हत्ता के जानवरों में भी, और रब का फजल है, और रब का फजल है बस।
ولكن الله الف بين قلوب, اللہ نے کہا اللہ ہی نے الفت ڈالی, اسی کا فضل ہے, اسی کا کرم ہے, ہمیں اللہ سے جڑنا ہے. اللہ سے آج کوئی ہمارا خیر خواہ نہیں رب کے علاوہ, کوئی محافظ نہیں, یاد رکھیے کوئی نہیں ہمارا حقیقی جس پر ہم بھروسہ کریں. رب ہے رب جو سب کو کھلانے والا ہے, سب کو پلانے والا ہے, سب کو پوری کائنات کو چلانے والا وہ رب ہے. رب سے جڑیں, رب ہی ہمیں عطا کرے گا. اور جو ہمارے ذمہ دار بنے ہیں یہ اللہ نے بنایا ہے, ان کے دلوں میں توفیق بھی وہی ان کو دینے والا رب ہے. یہ اختلافات بھی سب سمجھانا ہے اپنے آپ کو, کوشش کرنا ہے ہمیں, جو طاقت اللہ نے دی, جو طاقت ہم غیر ضروری چیزوں میں اپنا رہے ہیں لگا رہے ہیں اس کو صحیح جگہ یوز کریں, عقل مندی ہوش میں آئے, وہ کام کریں جس کے کرنے کا اللہ نے حکم دیا ہے. دیکھیں اگر ہم اتحاد سے نہیں رہے, اختلافات, میں نے دو مثالیں دی, عالمی سطح پر بھی سیاسی میدان لے آپ, سماجی میدان لے, تعلیمی میدان لے, تربیت کا ماحول ہو, گھر کا میں نے کہا سماجی خاندانی مسئلہ, میاں بیوی کا مسئلہ, کہاں کہاں اختلاف نہیں. آج اگر میں بھی تنہائی میں بیٹھوں میرے نفس سے لڑوں گا میں, آج ایسا مانگوں, نفس امارہ ہے نا, نفس امارہ سے مقابلہ کرنا ہے. کیسے کریں گے ہم لوگ, اپنے نفس کو ہم قابو میں نہیں رکھ سکتے, ہم دنیا کو قابو میں کرنے گئے نہیں کر سکتے. صحابہ جب انہوں نے اپنے آپ کو کنٹرول کیا کسی قرآن حدیث کی تعلیمات کے ذریعے, تب انہوں نے دنیا کو سمندر میں دست تو دست ہے دریا بھی نہ چھوڑے, ہم نے بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہو, یقین آ گیا تھا سمندر میں بھی گھوڑے. آج ہم کیا کر رہے ہیں, چلنے کے لیے تیار نہیں, اٹھ کے بیٹھنے کے لیے تیار نہیں, صرف انگلی اشارہ کرنے کے لیے تیار نہیں. بٹن سسٹم ہے آج, بٹن, یہ سوشل میڈیا, فنگر, معلوم ہے نا سب کو کیا کیا چل رہا ہے آج, صرف بٹن سے کام ہو رہے ہیں, بڑے بڑے کام, غلط کام بھی ہو رہے ہیں, اچھے کام, اچھے کام کرنا اتنی آسانی کی ہے رب نے, جڑنا کتنا آسان کر دیا. پہلے تو سفر کرنا پڑتا مہینوں کا, سالوں سال سفر کر کے بھی ملاقات نہیں ہو پاتی. آج دنیا کے کون کس کا نمبر چاہیے, بولیے کس کا ایڈریس چاہیے, گوگل میں آپ, غیبی مدد ہے رب کی, گلی گلی بتا رہا ہے, میں آپ آواز بھی آتی ہے بتاتی ہے, یہاں جاؤ, لیفٹ جاؤ, رائٹ جاؤ. اللہ اکبر, یہ کمال قدرت ہے اس رب کی, اتنا بڑا احسان کیا اللہ نے, یہ راستہ اتنا صاف کر دیا جنت کا. وان ھذا صراطی مستقیما, کہا یہ صراطی مستقیما اس پر چلو بندو, اور کہا یہ دیکھو یہ راستے شیطان کے, کھول کھول کر مثال دی سورہ انعام میں اللہ نے, پیارے نبی نے, عبداللہ بن مسعود نے کہا لکیریں کھینچ کر بتائی, جابر سے بھی مروی ہے, عبداللہ بن مسعود رضی اللہ دونوں سے مروی ہیں, لکیریں کھینچ کر مثالیں دے کر سمجھایا. آج کا سوشل میڈیا تو اور واضح انداز میں سمجھا رہا ہے, اور کون کون آئے ہمیں سمجھانے کے لیے, کس کے انتظار میں بیٹھے ہم لوگ, اور کون کون ہمیں سمجھائے. ولی الانسان, آخری بات بول کے اپنی بات کو ختم کروں, موضوع بڑا طویل ہے کیونکہ بڑا خطرناک موضوع ہے اور بڑا پیارا موضوع بھی ہے, اگر سمجھداری سے کام لیں تو بہت آسان ہے جینا, دنیا میں رہنا آسان ہے, قبر میں جانا بھی آسان ہے, جہنم سے بچنا بھی آسان ہے, اتنا مشکل نہیں کیا اللہ نے, ظلم نہیں کیا اللہ نے کسی پر, پورے سسٹم قوانین کوئی بات نہیں چھپائی رب نے, دنیا والے چھپاتے ہیں, دنیا والے چھپاتے ہیں, اللہ نے کوئی بات نہیں چھپائی. دنیا میں کیا کرنا ہے, کیا پوچھا جائے گا سب بتا دیا, آخرت کا پرچہ آؤٹ کر دیا, قبر میں کیا پوچھا جائے گا سب بتا دیا اللہ نے, آخرت میں اللہ کے حقوق میں کیا سوال بتا دیا, بندوں کے بارے میں کیا پوچھا جائے گا سب بتا دیا, کیا چھپایا رب نے, کس سے شکایت ہے ہمیں رب سے, نعوذ باللہ من ذلک. ایسے ہی لگ رہا ہے حالات یہی بتا رہے ہیں کہ ہمیں رب سے شکایت, بندوں سے تو ہے, ہر ایک کو ہے شکایت. عقل مند وہ ہے جو کسی کو موقع نہ دے, عقل مند وہ ہے جس کو اشارہ کافی ہو, اور جیسا ہم چاہتے ہیں رب سے دعا ہے. آخر میں یہ موضوع طویل ہے, انشاءاللہ پھر آگے اس کو کنٹینیو کیا جائے گا, اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح معنوں میں زندگی کے مقصد کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, رب چاہے زندگی اللہ عطا فرمائے, آفت میں دلوں میں اتحاد و اتفاق, محبت و قوت, خیر خائی, دوسروں کے لیے نہیں صحیح, دوسروں کے لیے بھی اللہ عطا فرمائے, اپنوں کے لیے, ہم اپنے آپ پر رحم کریں اللہ اس کی توفیق, اپنی نجات کی ہمیں فکر ہو, اپنی جس کے ذمہ دار ہم بنے ہیں یا رب نے بنایا ہے یہ ذمہ داری کا محق ہو نبھانے کے اللہ سعادت نصیب فرمائے, جو بیمار ہیں اللہ صحت عاجلہ دائمہ عطا فرمائے, جو پریشان حال ہیں اللہ ان کی پریشانی کو دور فرمائے, ہم جیسے چاہتے ہیں اس سے بہتر زندگی اللہ عطا فرمائے,
हम जैसे सुनना चाहते हैं वैसा अल्लाह सुनाए, हम जैसा देखना चाहते हैं अल्लाह वो सही मनाज़िर हमें दिखाए, हम जो हलाल खाना चाहते हैं अल्लाह हलाल खिलाए, हराम से बचाए, जो कर्ज़दार है अल्लाह फ़र्ज़ों के बोझ से आज़ादी दिला दे, जो बेरोज़गार है अल्लाह हलाल रोज़ी के ज़रा अता फ़रमाए, जब तक दुनिया में रखें ईमान पर इस्लाम पर कायम दायम रखें, फातिमा हो तो ईमान पर हो, अल्लाह कब्र के अदाब से बचाए, अल्लाह ताला जहन्नम के अदाब से बचाए, कब्र की नेमतें अता फ़रमाए, जन्नत की जो नेमतें अल्लाह ने तैयार कर रखी हैं بلکہ اللہ اپنے محض فضل و کرم سے جنت الفردوس کا مکی بنائے۔ اللہم آمین۔ اقول هذا القول واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه الغفور الرحيم وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين۔